नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर क्यूरी, कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन एट बचपन किड्स क्लिनिक। आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, सर्दी खांसी बच्चों में। मतलब एक ऐसा बात बोले कि इसको नहीं हुआ है ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। हर बच्चा इससे पास होता है और ये बहुत ही कॉमन है विंटर सीजन में, इसलिए ये टॉपिक डिस्कस करना ज़रूरी है। इस वीडियो के अंत तक हम समझेंगे कि ये कितना कॉमन है, मतलब बच्चों में कितनी टाइम हो जाता है, ये कैसे स्प्रेड होता है और इसके लक्षण क्या है। हम अपने बच्चे को इस समय में मदद कैसे कर सकते हैं कि वो कंफर्टेबल, ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्टेबल रहे, और क्या है डेंजर साइंस या कब आपको डॉक्टर को एग्जैक्टली विजिट करना पड़ेगा। हमारे सारे वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन को हिट करें और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाएं। वेलकम टू बचपन किड्स क्लिनिक एजुकेशनल सीरीज। तो कितना कॉमन है ये सर्दी खांसी होना। हर बच्चा अपनी लाइफ में 8 to 10 टाइम्स अ ईयर, मतलब 8 से 10 बार साल में ये कफ कोल्ड का शिकार बनता है, अप टू 2 years ऑफ एज। 2 साल तक 8 to 10 टाइम्स उसको सर्दी खांसी साल में होगी, तो इससे घबराना नहीं है, ये नॉर्मल है। और ये क्यों है नॉर्मल? तो जब भी एक नवजात शिशु दुनिया में आता है तो उसके पास रोग प्रतिकारक शक्ति होती नहीं है, और बाहर एटमॉस्फेयर में 100 से भी ज्यादा वायरस है। तो कोई भी वायरस उसको कांटेक्ट में आया, उसके सामने उसको लड़ने की रोग प्रतिकारक शक्ति है नहीं, वो डेवलप होती है। एक के सामने अगर डेवलप हो गई तो दूसरा इन्फेक्ट कर सकता है। इसलिए आपने नोट किया होगा कि सर्दी खांसी धीरे धीरे बच्चे में कम हो जाती है और 5 साल के बाद काफी डिक्रीज हो जाती है। अडल्ट्स में या 10 साल के बाद वाले बच्चों में आप देखोगे तो साल में सिर्फ 2 से 4 बार ही सर्दी खांसी होता है। सितंबर टू मार्च और अप्रैल ये विंटर सीजन रहता है, और इस टाइम पे थोड़ा आप ज्यादा देखोगे कि ज्यादा होता है सर्दी खांसी। इट्स वेरी कॉमन। चलिए समझते हैं ये कैसे स्प्रेड होता है। अगर कोई पर्सन जिसको ऑलरेडी कफ कोल्ड है तो उसके आंख, नाक, मुंह और हाथों में इन्फेक्शन ऑलरेडी है। अगर वो बंदा आपके बच्चे को चूमता है या उसका हाथ पकड़ता है, उसको उसके बाजू में रहता है, तो उसके कारण उसको सर्दी खांसी डायरेक्टली स्प्रेड हो सकती है। उसके सिवाय इनडायरेक्ट स्प्रेड समझते हैं। अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन कहीं छूता है, जैसे उसके टॉयज को छुआ या उसका टिश्यू वहीं पे पड़ा है उसको छुआ, या डोर के नोब है, ये बहुत कॉमन चीजें हैं, और बच्चा अगर वहीं पर छूता है तो उसका इनडायरेक्ट स्प्रेड बच्चे को हो सकता है। और तीसरा वे है स्नीजिंग और कफिंग। अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन बच्चे के सामने खांसता है तो काफी डिस्टेंस तक बच्चा भी अपने श्वास में ये ले सकता है, और उसके कारण उसको सर्दी खांसी हो सकती है। चलिए समझते हैं इसके लक्षण क्या है। तो शुरुआत कोल्ड की हमेशा ऐसे होती है कि बच्चा थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, थोड़ा सा थका हुआ लग रहा है। उसके बाद उसको थोड़ी सी छींक आना, गले में दुखना, कभी छोटा बेबी है तो उसका नोज ब्लॉक हो जाता है म्यूकस के कारण, तो वो फीड नहीं कर पाता, इरिटेट हो जाता है, बीच बीच में फीड छोड़ देगा। कभी रात को एकदम से उठ जाएगा, थोड़ी आवाज आएगी छोटे बेबी में। अगर बड़ा बच्चा है तो उसको हेडेक हो सकता है, नाक बंद लग सकती है। इसके बाद कभी कभी रात को पूरा म्यूकस पीछे की तरफ ड्रॉप होता है, उसको बोलते हैं पोस्ट नेजल ड्रिप, क्योंकि बहुत ज्यादा पानी जो है वो पीछे की तरफ ड्रॉप हो रहा है और रात को अचानक से खांसी बढ़ रही है। ये सारे ही लक्षण सर्दी खांसी के हो सकते हैं। चलिए समझते हैं कि आप बच्चों को कैसे हेल्प कर सकते हो। तो अगर आपका छोटा बेबी है तो बेस्ट ट्रीटमेंट आप उसके लिए कर सकते हो, वो जो घर पे पहले कर सकते हो, वो है ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग में माँ के एंटीबॉडी ट्रांसफर होंगे, दूसरा बच्चा हाइड्रेटेड रहेगा, उसको पूरा उसको लिक्विड मिलेगा। अगर बड़ा बच्चा है तो भी उसको ज्यादा लिक्विड देना है। ना लिक्विड क्यों ज्यादा देना है? कोई भी वार्म लिक्विड, अच्छा लिक्विड देने से बच्चे का म्यूकस जो थिक है, उसका म्यूकस जो है कफ जो, वो थिन आउट हो जाएगा, मतलब पतला हो जाएगा और उसको कंफर्टेबल रहेगा। तो बहुत ज्यादा पानी पिलाना है अगर बड़ा बच्चा है तो। अगर छोटा बच्चा है 6 महीने से तो उसको ब्रेस्ट फीड कराना है, मम्मी का दूध पिलाना है। दूसरा, बड़े बच्चों में डाइट में ध्यान रखना है कि उनको सॉफ्ट डाइट मिले, क्योंकि गले में खराश है, वो कुछ भी हार्ड या तीखा या बहुत ही तेल वाला नहीं खा पाएंगे। तो इस टाइम पे उनको सॉफ्ट डाइट देने की कोशिश करनी है। अगर छोटा बेबी है या कोई बच्चा है तो आप उसको थोड़ा सा हेड एंड एलिवेशन, मतलब नीचे एक पिलो रख के 30 डिग्री एलिवेट करके सुलाइए।
आपने नोट किया होगा, अगर सर्दी है और आप ऐसे सो गए तो उसके कारण नोज ब्लॉक हो जाता है। पर अगर हेड एंड एलिवेशन है या साइड में लेफ्ट साइड बच्चे को कर दिया है तो उनका एयर वे खुल जाएगा और उसके कारण कंफर्टेबली सो पाएंगे। अगर आपके पीडियाट्रिशियन के पास आप कभी गए हो तो आपके पास नेजल सलाइन करके होगा, जो बच्चों में, छोटे बच्चों में यूज करते हैं। ये क्या करता है, जो थिक म्यूकस है जो इधर हो गया है उसको ओपन करने के लिए क्लीन कर देगा। उसके बाद आप 15-20 मिनट के बाद उसको क्लीन कर दीजिए नोज, और बाद में बेबी को फीड कराइए। क्योंकि अगर ब्लॉक्ड नोज होगा, पूरा यहाँ पे ब्लॉकेज होगा तो बच्चा फीड ही नहीं कर पाएगा। तो आप नेजल सलाइन यूज कर सकते हो, आपके पीडियाट्रिशियन ने ये आपको जरूर दिया होगा। दूसरा, बड़े बच्चों में यही चीज ओपन अप करने के लिए, नोज ब्लॉक को ओपन अप करने के लिए स्टीम दे सकते हो। छोटे बच्चों में जरूर ध्यान रखिए कि स्टीम बर्न्स बहुत हो जाते हैं, तो ये ध्यान रखना है। अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो, छोटे बच्चों में आपको स्टीम नहीं देनी, पर बड़े बच्चों में आप स्टीम बहुत अच्छा काम करती है। वो म्यूकोजा को स्मूथ बना देती है, तो उसके कारण सर्दी खांसी बहुत इजीली हो जाता है ठीक। तो ये एक ध्यान रखना है। दूसरा, अगर उसको फीवर आ रहा है बच्चे को, तो आपके पास वेट के हिसाब से पैरासीटामोल होगा, जो हर मदर के पास होता है। वो आपको उसको फीवर के कंट्रोल में देना है। बट ये फीवर आए तो घर पे नहीं रहना है, डॉक्टर को जरूर बताना है कोई भी कंफ्यूजन है तो। दूसरा, मैंने नोट किया है, पेरेंट्स यूजुअली सब करते हैं बट ये भूल जाते हैं कि पूरी नींद जरूरी है बच्चे को। तो अगर आपका बेबी बहुत साल भर से छोटा है तो कोशिश करिए 15 से 18 घंटे सुलाने की। अगर प्री स्कूल का बच्चा है तो उसको आप 12 से 15 घंटे सुलाइए। अर्ली बेड हैबिट डालने से बच्चा प्रॉपर नींद लेगा तो रिकवरी जल्दी आ जाएगी, इम्यूनिटी भी बिल्डअप होगी। अब ये जानना जरूरी है कि इसमें डॉक्टर को कब मिलने जाना है और कौन सी साइन है जो बहुत डेंजरस हो सकती है और जिसमें आपको ज्यादा ध्यान देना है। तो बहुत ज्यादा अगर बुखार आ रहा है, हाई ग्रेड फीवर आ रहा है बच्चे को, या उसको उल्टियां हो रही है, या इतना खांसी कर रहा है कि थक जा रहा है बच्चा, या उसको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चे बहुत ब्रेथलेस हो जाते हैं, उनका रेस्पिरेटरी एफर्ट, बहुत जोर जोर से सांस लेते हैं, ये बहुत सीरियस साइन हो सकती है। इसमें न्यूमोनिया या फ्लू मिस हो जाता है, तो आप उस टाइम पे डॉक्टर के पास जरूर ले जाइए। एक और रिक्वेस्ट है मेरी पेरेंट्स से, पेरेंट्स घर में खुद से मेडिसिन देना शुरू कर देते हैं। 6 महीने से छोटे बच्चों में कोई भी कोल्ड की मेडिसिन भी बिना डॉक्टर को पीछे पूछे ना दे। और कुछ पेरेंट्स एंटीबायोटिक खुद से शुरू कर देते हैं। एंटीबायोटिक्स कभी कभी कोल्ड में, सर्दी में जरूरत ही नहीं होती। समटाइम्स इट इज जस्ट वायरल ही होता है और आप बैक्टीरिया को मारने वाली एंटीबायोटिक शुरू करते हो, तो ये एंटीबायोटिक्स वहाँ पे कोई काम ही नहीं करेगी और ये कोई फायदा नहीं करने वाली, उल्टा नुकसान करेगी। बच्चे की अभी पूरी लाइफ बची है, उसको वो एंटीबायोटिक बाद में शायद काम ना करे, क्योंकि आपने बहुत बार खुद से दे चुके हो। तो इसीलिए एंटीबायोटिक प्लीज अवॉइड करें। कभी भी डाउट है आप नियर बाय पीडियाट्रिशियन को जरूर विजिट करें। मैं आशा करती हूँ ये आपको बहुत हेल्पफुल रहा। थैंक यू।